बॉक्स आपको सामने हल्का सा ऐसे 4 लिखा हुआ दिखता है, साइड में लिखा है Redmi 4, इधर भी लिखा है Redmi 4। पीछे आपको मिलती हैं कुछ और डिटेल्स इस फोन के बारे में। ये जो पर्टिकुलर वर्जन दोस्तों है ये है 3GB रैम 32GB स्टोरेज का। इसके आपको दो अलग अलग वेरिएंट्स और मिलते हैं, एक है 2GB रैम 16GB स्टोरेज जो आपको मिलता है 6,999 रुपए का। ये जो है दोस्तों 3GB रैम 32GB स्टोरेज ये आपको मिलता है 8,999 रुपए का। और एक और वर्जन आता है जहां पे आपको मिलती है 4GB की रैम 64GB की स्टोरेज, वो है 10,999 रुपए का, जो कि थोड़ा सा ओवर प्राइस्ड है मेरे ओपिनियन में, लेकिन ये एक परफेक्ट वैल्यू डील हो सकती है। अब चेक करते हैं बॉक्स कंटेंट्स क्या है। आपको यहाँ पीछे कुछ और डिटेल्स मिलती है जैसे कि स्पेक्स वगैरह क्या है। तो स्नैपड्रैगन का 435 प्रोसेसर है, 13MP कैमरा, 5MP फ्रंट कैमरा वगैरह वगैरह। तो चलिए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। मेरे पास में एक बहुत ही एक कमाल का नाइफ है और इससे मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ अपने होटल रूम में। इसको हमने निकाला और श्रिंक रैप के नीचे एक और सील भी है आई बिलीव। ओके, तो इस सील को यहाँ पे ब्रेक करते हैं हम एंड देखते हैं कि बॉक्स कंटेंट्स क्या हैं। ओके, तो डन। एंड ये है Redmi 4। ओके, एंड ये जो है फ्रेंड्स ये है ब्लैक कलर यूनिट। तो ये कंप्लीट ऑल ब्लैक डिजाइन है इस फोन का। एंड एक अच्छी बात जो मुझे लगी, Xiaomi ने शायद एक पॉजिटिव फीडबैक लिया है कि आपको इस फोन में सामने गोरिल्ला ग्लास मिलता है। अब वो एग्जैक्टली कौन सा है वो हमें नहीं पता, लेकिन आपको मिलता है गोरिल्ला ग्लास और सामने है ये 5 इंचेस का डिस्प्ले जो कि 2.5D ग्लास से बना है। जो डिजाइन है वो थोड़े से एजेस यहाँ पे कर्व्ड है, तो एक अच्छा आपको कंटूर मिलता है फोन का ऑल अराउंड। और ये है बैक साइड जो है कंप्लीटली ब्लैक। फिंगरप्रिंट स्कैनर जो है वो मैंडेटरी है इस बार तीनों ही मॉडल्स के लिए, तो ऐसा नहीं है कि आपको 7,000 वाले में नहीं मिलेगा, ये आपको तीनों मॉडल्स में मिलेगा। तो 7,000 में 435 के साथ में जो कंप्लीट प्रोपोजिशन है वो मेरे ख्याल से काफी अच्छा बन जाता है। एंड बाकी चेक करेंगे फोन को तो मालूम चलेगा कि इसमें क्या अच्छा है क्या नहीं है। आपको यहाँ मिलती है कुछ नॉर्मल गाइड्स, उसके अलावा ये है एक चार्जिंग केबल। जो पावर अडेप्टर है दोस्तों उसकी जो रेटिंग है वो है 5 वोल्ट्स 2 एम्पियर। तो ये एक स्टैंडर्ड है, मतलब ओके। बैटरी जो है वो 4100 mAh की है और Xiaomi टिपिकल यही प्रोवाइड करता है साथ में। तो ये हो गया आपका पावर अडेप्टर और ये है बेसिकली एक सिम इजेक्टर टूल, क्योंकि आपको इस फोन में मिलता है एक हाइब्रिड सिम स्लॉट। मैं आपको अगर दिखाता हूँ यहाँ पे, तो ये है इस फोन का एक सिम स्लॉट जहां पे आप 2 सिम कार्ड्स या फिर एक सिम और एक मेमोरी कार्ड अटैच कर सकते हैं। फोन के एक बार जल्दी से बूट करता हूं और एक बार स्किप करते हैं सभी सेटअप प्रोसेस को और देखते हैं कि फोन का जो यूआई है वो क्या है, एंड्रॉइड वर्जन कौन सा है, और बाद में बात करेंगे इस फोन के बारे में थोड़ी सी और डिटेल्स में। दोस्तों ये मैंने इस फोन को क्विकली एकदम सेटअप कर लिया है। चलते हैं सेटिंग्स में, देखते हैं कि एंड्रॉइड वर्जन कौन सा है। तो यहाँ पे आपको ये फोन चलता हुआ मिलेगा एंड्रॉइड मार्शमैलो के ऊपर। जो MIUI का वर्जन है वो 8.2। सिक्योरिटी पैच है वो है मार्च के महीने का। आई होप Xiaomi इसको अपडेट करेगा नूगट में। और जहां तक बात है इस फोन के डिजाइन की, तो यहां पे आपको सामने तो मिल रहा है 5 इंचेस का एक HD IPS डिस्प्ले, नीचे आपको मिलते हैं 3 बटन्स नेविगेशन के लिए। उसके अलावा यहां पे दोस्तों आपको मिलता है माइक्रो USB पोर्ट और उसके अलावा एक वेंट है माइक के लिए, एक है स्पीकर के लिए। एक साइड में आपको मिलता है पावर लॉक अनलॉक बटन। उसके अलावा ऊपर की तरफ जो है Xiaomi का फेवरेट IR ब्लास्टर और एक आपका 3.5mm का हेडफोन जैक। उसके अलावा इस तरफ कुछ भी नहीं है सिवाय सिम कार्ड ट्रे के। और बैक साइड में आपको मिलता है यहाँ पे फिंगरप्रिंट स्कैनर, ऊपर एक फ्लैश और 13 मेगापिक्सल का कैमरा एंड दैट्स इट। तो ये एक डिजाइन वाइज मुझे फोन दोस्तों बेटर लग रहा है। ये जो फोन मैं यूज कर रहा हूं एक और जो है Xiaomi का चाइना में मिलने वाला Redmi 4, ये इंडिया में नहीं आया है। जो इंडिया में ये वाला फोन आया है ये चाइना में मिलता है Redmi 4X के नाम से। तो बेसिकली मुझे ये थोड़ा सा होल्ड करने में बेटर लग रहा है और एक काफी अच्छा प्रोपोजिशन हो सकता है उन यूजर्स के लिए जो एक बैलेंस्ड फोन चेक कर रहे हैं कुछ 7-8-9 हजार रुपए की रेंज में। तो 7,000 में जिसका वर्जन है वो भी काफी कमाल का है, 9,000 वाला है वो भी काफी कमाल का है, 11,000 वाला जो है वो मैं स्ट्रांगली रेकमेंड नहीं करता हूं यार, बिकॉज ये मतलब एक ऐसा फोन नहीं है कि आपको 435 मिले 11,000 में तो आप उसको पसंद करेंगे। लेकिन हाँ 7 और 9,000 में काफी बैलेंस लगता है। बाकी मैं आपको बताऊंगा इसको चेक करने के बाद में। यहाँ पे अच्छी बात यह है कि जो बैटरी है वो एज ऑलवेज काफी अच्छी है 4100 mAh की। और इस बार Xiaomi ने एक इंप्रूवमेंट किया है कि जो सामने डिस्प्ले है उसमें यूज किया है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास। वर्जन कौन सा है वो नहीं मालूम, लेकिन एटलीस्ट क्लियरली मेंशन किया है कि इस फोन में गोरिल्ला ग्लास है, तो वो एक अच्छा फीडबैक है शायद मेरे ख्याल से जो Xiaomi ने लिया है हम सभी से। उसके अलावा आपको 2.5D ग्लास मिलता है। ओवरऑल एक स्नैपी फोन होने वाला है। आपको Adreno का 505 GPU यहाँ पे मिलेगा, Snapdragon 435 के साथ में। तो आपको नॉर्मल शायद किसी भी काम में आप अगर गेम्स भी खेलेंगे तो कोई लैग वगैरह नजर नहीं आएगा। दोस्तों मैं बात करता हूं सरप्राइज की, इससे पहले कि आप बोर हो जाएं इस फोन के साथ में, तो यहाँ पे सरप्राइज ये है कि यहाँ पे जो फोन दोस्तों है इसका होने वाला है गिव अवे। आपको पार्टिसिपेट करने के लिए क्या करना है,
सिर्फ एक काम करना है और वो है इस वीडियो के नीचे एक कमेंट करना है। सिर्फ एक कमेंट, एक से ज्यादा करेंगे तो हो जाएंगे डिस्क्वालीफाई। आप कुछ भी रैंडम कमेंट कर सकते हैं, आपके मन में क्या चल रहा है, आपको क्या पसंद है, क्या पसंद नहीं है, इस फोन में क्या अच्छा लगा, क्या अच्छा नहीं लगा, मेरे लिए कुछ मैसेज है, कमेंट है, कॉम्प्लीमेंट है, आपके मन की बात है, किसी पे गुस्सा है, किसी से प्यार है, कुछ भी आप नीचे एक कमेंट कर दीजिए। सब्सक्राइब करना चैनल को ऑप्शनल है, उसके अलावा इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ऑप्शनल है, लेकिन मुझे मालूम है कि आप सभी बहुत प्यार करते हैं तो वो सब चीजों को बोलने की जरूरत नहीं है। आपको फिलहाल सिर्फ एक कमेंट करना है और मैं 2 वीक के बाद में रैंडमली कमेंट पिक करने के बाद में अनाउंस कर दूंगा गिव अवे का विनर अपने फेसबुक और ट्विटर प्रोफाइल्स के ऊपर, जहां पे आप में से कोई एक व्यूअर जीत जाएंगे इस Xiaomi के Redmi 4 स्मार्टफोन को। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको कोई सलाह सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपने इस वीडियो को भी तो लाइक और शेयर नहीं किया तो लाइक भी कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसी ही वीडियोस लेके आता रहता हूं। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।